हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसा कि आपको पता है, अभी कुछ देर पहले ही CHSL 2021 का स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट आया है। तो लास्ट टाइम आपको पता होगा, अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तो लास्ट टाइम आप देखे होंगे, मैं CHSL का फाइनल कट ऑफ को क्लियर किया था, बट मैं टाइपिंग में फ़ेल हो गया था। बट आज रिज़ल्ट आया अगेन CHSL 2021 का। सो लेट्स सी, अभी देखा नहीं हूँ मैं आपके सामने। लास्ट टाइम भी मैंने लाइव ही देखा हुआ था एंड लाइव में मैं फ़ेल हो गया था, बट इस बार आई एम प्रीटी मच कॉन्फिडेंट कि मेरा इस बार का क्लियर हो जाएगा, क्योंकि टाइपिंग अच्छा गया था मेरा एंड 9 मिनट्स में ही कंप्लीट हो गया था। सो आई एम वेरी मच कॉन्फिडेंट कि इस बार क्लियर हो जाएगा। लेट्स सी। बाकी अगर आपने चेक नहीं किया है तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिख रहा होगा, वहाँ से चेक कर सकते हैं आप। बाकी अगर मैं अपना चेक करूँ तो 22011005 क्लियर। यहाँ से आपको दिख रहा होगा। सो दिस टाइम आई हैव क्लियर्ड, बट मेरे को ये भी इस बार का क्लियर करके भी इस बार मुझे खुशी नहीं हो रहा है, क्योंकि आई नो इस बार मैं फाइनल में आउट हो जाऊंगा एंड प्रोबेबली मुझे पता नहीं है मैं इसका ये सॉरी डीवी भी दूंगा कि नहीं, क्योंकि मेरे मार्क्स हैं ओनली 195 फ्रॉम EWS कैटेगरी एंड जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है EWS का वो है अराउंड 206 टू 207 मार्क्स। तो 10 टू 12 मार्क्स मेरा कम है कट ऑफ से। सो फाइनल सिलेक्शन नहीं होना है, बट ये टाइपिंग जो है वो मेरा क्लियर हो चुका है। बाकी आपका क्या रहा आप नीचे कमेंट डाउन कर देना। जिनका भी हो गया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।